1 अर्से पहले की बात है जब चाइना में शू अमोन नाम का एक सन्यासी रहता था। हाँ, ये क्या? एक दिन जंगल में उसने कुछ ऐसा देखा जो पहले कभी नहीं देखा था। हाँ, एक छोटा सा कीड़ा पंछी से लड़ रहा है। एक चिड़िया और मैंटिस की जंग। ये कीड़ा चाहे कुछ भी कर ले, जीत तो चिड़िया की ही होगी। हाँ? ये क्या? आखिर ये कैसे हो सकता है?